नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। आज की इस वीडियो में मैं आयुर्वेद के शास्त्रीय योग शीतोपलादि चूर्ण के संबंध में जानकारी रखूंगा, जिसे कि आप अपने घर पर भी बना सकते हैं और उसका लाभ ले सकते हैं। तो क्या है शीतोपलादि चूर्ण? जैसे नाम है शीतोपलादि, वैसे ही इसका बनाने का फॉर्मूला है। सबसे पहले हम सीता यानी मिश्री को लेते हैं। उसके बाद तवक्षारी यानी बंसलोचन, उससे आधा लेते हैं। फिर बंसलोचन से आधा बड़ी पिपली को लेते हैं। बड़ी पिपली से आधा छोटी इलायची को लेते हैं और छोटी इलायची से आधा हम दालचीनी को लेते हैं। और इन 5 चीज़ों को मिला करके शीतोपलादि चूर्ण बनता है। उसको पीसते हैं और कपड़ छन करके एक शीशी में रख लेते हैं। उदाहरण के लिए एक मात्रा इसकी कैसे बनाते हैं मैं आपके सामने रख रहा हूँ। माना हमने 100 ग्राम मिश्री को लिया तो 50 ग्राम हम बंसलोचन लेंगे। 25 ग्राम हम जो हैं बड़ी पिपली को लेंगे और 12.5 ग्राम छोटी इलायची को लेंगे और 6.25 ग्राम हम दालचीनी को लेंगे। और जब ये तैयार हो जाएगा तो इसको हम एक शीशी में रखेंगे। अब इसके लाभ और उपयोग किन किन रोगों में है उसके बारे में जानकारी रख रहा हूँ। आचार्य चरक ने इसे यक्ष्मा रोगाधिकार के अंतर्गत कहा है। इसके अलावा हम श्वास, कास यानी खांसी, सर्दी, जुकाम, अरुचि, हाथ पैरों की जलन, जिह्वा का शून्य हो जाना, अल्पाग्नि और पार्श्वशूल में इसका प्रयोग कर सकते हैं। और इसका जो सहपान है और अनुपान है तो हम शहद और घृत के साथ शहद और घृत को विषम मात्रा में लेकर के शीतोपलादि चूर्ण का प्रयोग कर सकते हैं। और इसके अलावा उष्ण जल के साथ इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो चलिए आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आगे मिलते हैं किसी और जानकारी के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिएगा। नमस्कार, जय हिंद, जय आयुर्वेद।